So good morning friends, once again today we will continue with the topic magnetism and matter. Last day we have considered the magnetic properties, some properties about the permeability, susceptibility, intensity of magnetization, magnetic intensity, etc. Now today we will go with some newer properties, actually the distinction of the substances. Depending on the magnetic properties, magnetic substances, they will be categorized just like paramagnetic substance, diamagnetic substance, ferromagnetic substance. So how they get categorized, that we will see right now. Okay, but before that there are some laws which are very important as your exam problem solving is concerned. So first law out of that is Curie law. What it is? Curie law. So first we will Curie's law. So statement is, the susceptibility of a paramagnetic substance is inversely proportional to the absolute temperature. Provided the susceptibility of paramagnetic substance is inversely proportional to the absolute temperature, provided the substance is far away from saturation. Now what is this that we will explain now? Now you know susceptibility chi. Now this, what is this paramagnetic substance, that we will see later. After learning this, we are having the substances which can be categorized into diamagnetic, paramagnetic and ferromagnetic. Actually they are the substances, if we are keeping in the magnetic field, they are showing some different properties. Some are weakly attracted by the magnetic field, some are weakly repelled by the magnetic field, some are strongly attracted by the magnetic field. So depending on that, paramagnetic substance is one of those substances. So susceptibility of that paramagnetic substance, it is inversely proportional to the absolute temperature. You are knowing the term absolute temperature. Regular hour temperature and absolute temperature, they are different. Provided the substance is far away from the saturation. Saturation means it is a point where the sample, whatever the substance we are taking, it is fully magnetized. So beyond that limit, it may not be get magnetized. So now whatever we will discuss, it will be related with the magnetization, because susceptibility also somewhere related with the magnetizing of the material. So mathematically it can be written as susceptibility, magnetic susceptibility is inversely proportional to the absolute temperature. So we can write susceptibility is equal to C upon T, where T is my absolute temperature, chi m or chi is my susceptibility, and C is called as Curie's constant. C is called as Curie's constant, whereas my susceptibility is, it is called as paramagnetic susceptibility. Paramagnetic susceptibility. And T is called as absolute temperature. Many times this law is asked for the board also, or the problems are asked depending on the means in the problem solving session, the problem will be also asked. This is called as the Curie's law. What we can
explain from that the susceptibility for the paramagnetic substance is inversely proportional to the temperature. Only the thing provided is substance should be away from the saturation. Means there should be something, space, still for that substance to magnetize. Otherwise, we cannot have this relation. So this is for paramagnetic substance. Suppose what will happen if the substance is ferromagnetic? Another substance is there. Don't worry about that, because diperferro, just after this we are going to do that. Okay, so don't be in jumbling phase. Okay, we will definitely surely do that. So now we will go for some ferromagnetic material. Okay, so I will suggest you to please note down this. So if the material is ferromagnetic, then what will happen? We will see that. For the ferromagnetic material, it is also written as chi m, but it will be C dash upon T minus Tc. Here also we are getting the constant. Actually, Curie-Weiss law, it tells this. Curie-Weiss law, it is there. From that law we are telling this. And Tc, whatever is there, Tc is called as the critical temperature. So this is only the formula. Vm important, very important, Vmp for problem solving. Don't go in the deep of that. Just you have to keep in mind that for a ferromagnetic material also it obeys the law, but it is obeying Curie-Weiss law. So chi m will be proportional to 1 by T minus Tc. So from that what will happen? T minus Tc. So if ferromagnetic substance, this is important, very important, is get heated, if ferromagnetic substance is get heated, it becomes paramagnetic. Agar hum ferromagnetic substance ko lete hai aur usko heat karte hai, ये कब आता है? ये टेम्परेचर है. टेम्परेचर का मतलब उस सब्सटेंस को जब हीट करेंगे. अभी तक हमने क्या देखा था? मैग्नेटिक प्रॉपर्टीज देखा था. रेगुलरली मैग्नेटाइजिंग मतलब दूसरा मैग्नेटिक फील्ड अगर हम अप्लाई करेंगे, सो आफ्टर द एप्लीकेशन ऑफ मैग्नेटिक फील्ड व्हाट इज द चेंज इन द मैग्नेटिक प्रॉपर्टीज ऑफ द सब्सटेंस दैट वी हैव सीन. तो अभी हम क्या करेंगे? सब्सटेंस को लेकर उसको हीट करेंगे. सो आफ्टर हीटिंग द सब्सटेंस व्हाट हैपेंस दैट वी आर गोइंग टू स्टडी. सो फेरोमैग्नेटिक सब्सटेंस इज गेट हीटेड, इफ इट इज गेट हीटेड, इट बिकम्स पैरामैग्नेटिक एट सर्टन टेम्परेचर. कभी भी नहीं होता है, एक टेम्परेचर आना चाहिए. एट सर्टन टेम्परेचर व्हिच इज कॉल्ड क्यूरी टेम्परेचर, इसको हम Curie-Weiss law भी बोल सकते हैं. तो ये डेफिनेशन हुआ क्यूरी टेम्परेचर का. ये इंपॉर्टेंट है, ये आपको कहीं पे भी आ सकता है. अदरवाइज प्रॉब्लम रिगार्डिंग टू दैट भी आ सकता है. सो इसको आईएमपी करके रखो, ये बन गया आपका क्यूरी टेम्परेचर. तो अगर आपने फेरोमैग्नेटिक मटेरियल लिया, उसको आपने हीट किया, तो उसका कन्वर्जन पैरामैग्नेटिक सब्सटेंस में होता है. फेरोमैग्नेटिक पैरामैग्नेटिक क्या है इसके बाद में हम देख लेंगे. तो आपको अभी यहाँ पे ध्यान में रखना है. सो अभी अगर उसको सब्सटेंस को लेते हैं और उसको हीट करते हैं तो वो पैरामैग्नेटिक बन जाते हैं. किस टेम्परेचर को? एट सर्टन टेम्परेचर, किसी भी टेम्परेचर को नहीं, वो टेम्परेचर अटेंड होने के बाद वो बन जाता है पैरामैग्नेटिक, और उस टेम्परेचर को बोलते हैं हम क्यूरी टेम्परेचर. सो आई विल सजेस्ट यू टू नोट इट डाउन. ओके, सो आफ्टर स्टडिंग द फेरोमैग्नेटिक मटेरियल दैट क्यूरी टेम्परेचर Curie-Weiss law, वी विल नाउ गो फॉर इलेक्ट्रॉन. तो इलेक्ट्रॉन एटम के अंदर घूमता है ना, तो जब इलेक्ट्रॉन एटम के अंदर घूमता है, so you are knowing that whenever the electron is revolving, we are considering the current, and whenever we are considering the current carrying loop, to current mein loop mein current hota hai, to loop mein current jaane se kya hota hai, it creates the magnetic field in the at the center agar loop hai. To wahi case, the same case happens with the case of atoms. Atom mein jo electron move karta hai, to electron move karne ke baad usko khud ka orbital angular momentum hota hai. इसके बाद हम जब वेव ऑप्टिक्स के बाद में ड्यूअल नेचर वगैरह आइटम्स वगैरह स्टडी करेंगे,
उसमें हम स्टडी करेंगे, नहीं तो आपके एटॉमिक केमिस्ट्री में, एटॉमिक स्ट्रक्चर वगैरह में आपको ऑर्बिटल एंगल मोमेंटम वगैरह वगैरह का पता चला होगा, नहीं तो इसके बाद में हम वो देखेंगे, उस टाइम हम वो सब करेंगे, बोहर पोस्टुलेट क्या है, बोहर पोस्टुलेट्स कैसे लिखते हैं, व्हाट इज द ऑर्बिटल एंगुलर मोमेंटम, व्हाट इज द स्पिन एंगुलर मोमेंटम, वो सब बहुत डीप में चीज हम बाद में सीखेंगे। अभी के लिए आपको एक चीज सीखना है, उसको बोलते हैं हम बोहर मैग्नेट्रॉन, बोहर मैग्नेट्रॉन। तो इट इज डीलिंग विथ, इट डील्स विथ द मैग्नेटिक डायपोल मोमेंट, इट डील्स विथ द मैग्नेटिक डायपोल मोमेंट ऑफ रिवॉल्विंग इलेक्ट्रॉन। इसको क्या बोलते हैं, मैग्नेटिक डायपोल मोमेंट ऑफ रिवॉल्विंग इलेक्ट्रॉन। इसको नहीं बोलते, ये एक आर्टिकल है अपना, मैग्नेटिक डायपोल मोमेंट ऑफ रिवॉल्विंग इलेक्ट्रॉन। ये आर्टिकल के बाद में वी विल गो फॉर स्टडिंग द बोहर मैग्नेट्रॉन। तो मैग्नेटिक डायपोल मोमेंट ऑफ रिवॉल्विंग इलेक्ट्रॉन, इसी को ही बोलते हैं एटम एज मैग्नेटिक डायपोल। तो एटम कैसे, हम एटम एज ए मैग्नेटिक डायपोल कैसे ट्रीट करेंगे, वो ट्रीट करने के लिए हम यूज करते हैं मैग्नेटिक डायपोल मोमेंट ऑफ रिवॉल्विंग इलेक्ट्रॉन। तो उसके लिए हम एक डायग्राम निकालते हैं। सपोज ये न्यूक्लियस है और एट ए डिस्टेंस ऑफ आर एक इलेक्ट्रॉन रिवॉल्व कर रहा है। तो सपोज माय इलेक्ट्रॉन इज रिवॉल्व इन काउंटर क्लॉकवाइज, मतलब एंटी क्लॉकवाइज डायरेक्शन। तो अगर ये इलेक्ट्रॉन मेरा रिवॉल्व कर रहा है तो क्या बन जाएगा, जब मेरा इलेक्ट्रॉन रिवॉल्व करेगा, यहां पे दिखाता हूं आपको, ऐसे रिवॉल्व कर रहा है तो मेरा करंट उल्टे डायरेक्शन में रिवॉल्व करेगा। तो अगर करंट ऐसे रिवॉल्व करेगा तो कहीं पे भी तो वहां पे नॉर्थ पोल साउथ पोल, मतलब एक मैग्नेट जैसा मैग्नेटिक फील्ड इसके अंदर क्रिएट हो जाएगा। आर यू गेटिंग माय पॉइंट, द मैग्नेटिक डायपोल मोमेंट गेट्स क्रिएटेड। सो व्हेन इलेक्ट्रॉन रिवॉल्व्स अराउंड न्यूक्लियस, ये वेरी इंपॉर्टेंट है, आपको ऐसे ऐसे आपके नोटबुक में उतारना होगा। हाँ, इसका नोट्स भी मैंने बनाया, सब नोट्स आपको मैंने अभी पीडीएफ सेंड कर दिया, तो उसका कुछ प्रॉब्लम नहीं है, वो नोट्स देखो और ये नोट्स को टैली करो उसके साथ। सो व्हेन द इलेक्ट्रॉन रिवॉल्व्स अराउंड द न्यूक्लियस, मैग्नेटिक डायपोल मोमेंट गेट्स क्रिएटेड एट सेंटर और अलोंग सेंटर। क्यों, वो करंट कैरिंग लूप की तरह बिहेव करने लगता है। तो अभी पहले वो कैसे कैसे कर देते हैं, तो करंट कैसे लिखते हैं, क्यू अपॉन टी। तो यहां पे क्यू को रिप्लेस करने का ई से और टी को रिप्लेस करने का टी कैपिटल टी से, मतलब यहां पे क्या बन जाएगा, आपका जो इलेक्ट्रॉन है, हाँ, इलेक्ट्रॉनिक चार्ज, इसको बोलेंगे इलेक्ट्रॉनिक चार्ज, और इसको बोलेंगे टाइम पीरियड ऑफ रिवॉल्यूशन। तो इसको क्या बोलेंगे, इलेक्ट्रॉनिक चार्ज, और इसको बोलेंगे टाइम पीरियड ऑफ रिवॉल्यूशन। तो अगर मैंने आई इज इक्वल टू ई अपॉन टी किया, तो अभी मेरे पास और दो तीन फॉर्मूला है, क्या है, यहां पे अभी यहां से इसको मैं यहां से चालू करता हूं, बट टी इज इक्वल टू 2π/ω, ये तो आपको मालूम है, इससे क्या बन जाएगा, सो माय आई विल बिकम ई अपॉन 2π/ω। तो आई मेरा क्या बन जाएगा, ई ओमेगा अपॉन 2π। तो मेरा आई बन गया ई ओमेगा अपॉन 2π। तो ये मेरा इंपॉर्टेंट इक्वेशन बन गया, तो इसको बोलता हूं इक्वेशन नंबर 1। लेकिन मेरे पास और भी है, मेरे पास मैग्नेटिक डायपोल मोमेंट का फॉर्मूला है NIA, बराबर। अब इसका रेडियस R है, इसमें कितना करंट जा रहा है, करंट कितना जा रहा है, मेरा I जा रहा है, I का वैल्यू मैंने लिखा। तो I का वैल्यू अगर मैंने लिखा तो मैं लिख सकता हूं M इज इक्वल टू N, तो यहां पे 1 करेंगे क्योंकि एक रिवॉल्यूशन हम मेजर करेंगे उसका, वी विल टेक द ओनली 1 रिवॉल्यूशन, इससे ज्यादा नहीं करेंगे। तो इफ वी आर टेकिंग द ओनली 1 रिवॉल्यूशन,
then my n will become 1, so m will be only I into A. So implies मेरा I क्या बन जाएगा, m upon A. और यहाँ पे A कितना बन जाएगा, A बन जाएगा मेरा pi r square. तो यहाँ पे ये दो equating 1 and 2 क्या बन जाएगा, equating 1 and 2 मेरे को क्या मिल जाएगा, I is equal to m upon A and I is equal to e omega upon 2 pi. तो m upon A को e omega upon 2 pi से equate करेंगे, m upon A will be e omega upon 2 pi. यहां से क्या मिलेगा मेरे को, m will be equal to e omega upon 2 pi into A. So I will suggest you to note this down. After this we will go for the derivation, next part of the derivation. ठीक है बेटा, तो हमने क्या देखा, m is equal to e omega upon 2 pi into A. तो अभी A को मैं क्या करूंगा, pi r square करूंगा, pi r square. तो मेरा कितना बन गया, m कितना बन गया, e omega r square upon 2. तो ये दूसरा वाला इक्वेशन इंपॉर्टेंट. अब इसको क्या करने का मैं दिखाता हूं. इन द लास्ट मींस इन योर 11th क्लास मैंने आपको ऑर्बिटल एंगुलर मोमेंटम सिखाया था. व्हेन वी स्टडीड द रोटेशनल मोशन एट दैट टाइम आई टोल्ड यू l इज इक्वल टू mvr और l इज इक्वल टू v इज इक्वल टू r ओमेगा mr स्क्वायर ओमेगा. तो यहां पे r स्क्वायर ओमेगा है, अपन को क्या करना चाहिए, अपन को एक m चाहिए. तो हम क्या करेंगे, e ओमेगा इंटू सॉरी ओमेगा इंटू आर स्क्वायर इंटू m अपॉन 2m करते हैं इसको. ऐसा कुछ प्रॉब्लम नहीं होता, ऐसा कर सकते हैं. तो हमें क्या मिल गया, एम आर ओमेगा स्क्वायर जो है उसको हम बोलते हैं l. तो अभी l क्या बोलेंगे, एम आर ओमेगा स्क्वायर. तो यहां पे हम कैसे करेंगे, so I will get m is equal to e upon 2m into l. In the vector form we will get m is equal to minus of e upon 2m into l, where m is the magnetic dipole moment. M ko kya bolenge, m ko bolenge magnetic dipole मोमेंट, और एल को क्या बोलेंगे, ऑर्बिटल एंगुलर मोमेंटम. तो एम को क्या बोलेंगे हम, मैग्नेटिक डाइपोल मोमेंट, एंड एल को बोलेंगे ऑर्बिटल एंगुलर मोमेंटम. अपना फॉर्मूला क्या हो गया, वेक्टर एम इज इक्वल टू माइनस ऑफ ई अपॉन टू एम इंटू एल. तो हम क्या बोलेंगे, द मैग्नेटिक डाइपोल मोमेंट ऑफ द रिवॉल्विंग इलेक्ट्रॉन इज इन द अपोजिट डायरेक्शन ऑफ द ऑर्बिटल एंगुलर मोमेंटम. सो नेगेटिव साइन इंडिकेट्स, तो यहां पे अपना जो नेगेटिव साइन है, यहां पे अपना जो नेगेटिव साइन है वो इंडिकेट करता है दैट ऑर्बिटल एंगुलर मोमेंटम एंड मैग्नेटिक डाइपोल मोमेंट दे आर अपोजिटली डायरेक्टेड. सो माइनस ई अपॉन टू एम इंटू एल, सो वो हम सीखेंगे. और उसके बाद एक्चुअल में बोहर मैग्नेट्रॉन क्या होता है, दैट विल स्टडी. So let's go to study that. So I have my magnetic dipole moment m is equal to minus e upon 2m into l. ये बन गया. अभी आपको एक बोहर्स पोस्टुलेट होता है, बोहर्स थ्योरी होती है, उसमें पोस्टुलेट है. तो बोहर का पोस्टुलेट क्या बोलता है कि ऑर्बिटल एंगुलर मोमेंटम ऑफ इलेक्ट्रॉन इज इंटीग्रल मल्टीपल ऑफ h अपॉन 2 पाई. According to Bohr's postulate, क्या बन जाता है? Orbital angular momentum of electron is integral multiple of h upon 2 pi. तो इस कैसे लिखते हैं? Orbital angular momentum, या आपके लिए मैं लिख रहा हूं, is integral multiple of h upon 2 pi. यहां पे h को बोलते हैं Planck's constant. क्या बोलते हैं? Planck's constant. तो उसके मल्टीपल्स में हो जाएगा, इंटीग्रल मल्टीपल्स ऑफ h अपॉन 2 पाई. तो अगर यहां से और हाँ, और यहां पे नेगेटिव साइन इंडिकेट्स आपको यहां पे लिख के ले लो, इसके बाद में आप लिखो, मैं जैसे बोलता हूं जस्ट नोट डाउन. द नेगेटिव साइन इंडिकेट्स दैट
The negative sign indicates that, लिखा आपने, the negative sign indicates that the magnitude of, sorry, so the direction of, negative sign indicates that the direction of magnetic dipole moment of the revolving electron is opposite to the direction of orbital angular momentum. Let me repeat, note down karo. Negative sign indicates that direction of orbital angular momentum is exactly opposite to the direction of orbital angular momentum. Negative sign indicates that the direction of magnetic dipole moment is exactly opposite to the direction of orbital angular momentum. तो इसके बाद क्या आएगा, m is equal to e upon 2m into l, तो ये बन जाएगा e upon 2m into nh upon 2pi. तो इसको रीअरेंज करते m will be equal to e upon m, ये कितना बन जाएगा 2 to the 4, so e nh upon 4pi m, तो ये बन जाएगा n into eh upon 4 pi m. तो यहां पे if n is equal to 1, then what will happen, I will get value of m as e h upon 4 pi m, और इसी को हम बोलते हैं बोहर मैग्नेट्रॉन. तो अगर n 1 ले ले, n की वैल्यू अगर 1 हो जाए तो हमें जो मिलता है उसको बोलेंगे हम बोहर मैग्नेट्रॉन, बोहर मैग्नेट्रॉन. उसका वैल्यू कितना आता है, ई एच अपॉन 4 पाई एम. इसको नोट डाउन करिए, इसके बाद में हम बोहर मैग्नेट्रॉन का डेफिनेशन करेंगे. सो लिख लिया हमने, तो बोहर मैग्नेट्रॉन का डेफिनेशन लिखिए, जस्ट आई विल टेल यू, यू जस्ट नोट डाउन. डेफिनेशन कैसे करते हैं, अभी हमने क्या देखा है, एम इज इक्वल टू एन इन टू EH upon 4 pi m. अगर n is equal to 1 किया तो मेरे को कितना वैल्यू मिलता है, m is equal to EH upon 4 pi m. तो यहाँ पे n क्या है, what is n, that is my question. Okay, so n is related with orbit, कौन से orbit में इलेक्ट्रॉन घूम रहा है. तो यहाँ पे अगर न्यूक्लियस है तो इलेक्ट्रॉन वेरियस ऑर्बिट में घूमता है, ऐसे ही घूमता है, ऐसा नहीं है, ऑर्बिट मतलब डिफरेंट डिफरेंट रेडियस. तो जो अंदर का ऑर्बिट है उसके लिए हम कितना लेते हैं, एन वन लेते हैं. तो एन इज इक्वल टू वन का मतलब क्या है, इलेक्ट्रॉन रिवॉल्विंग, आपको समझ में आ रहा है, इलेक्ट्रॉन रिवॉल्विंग इन द इनर मोस्ट ऑर्बिट. तो अगर अपना इलेक्ट्रॉन इनर मोस्ट ऑर्बिट में रिवॉल्व होता है तो उसके लिए एन वन आता है. तो n is equal to 1 आने के बाद आप इधर डालोगे तो आपको मिलता है EH upon 4 pi m. तो बोहर मैग्नेट्रॉन क्या है, तो बोहर मैग्नेट्रॉन, इट इज डिफाइंड एज द ऑर्बिटल एंगुलर, सॉरी एंगुलर मोमेंटम नहीं है, ऑर्बिटल मैग्नेटिक डाइपोल मोमेंट ऑफ द इलेक्ट्रॉन रिवॉल्विंग इन द इनर मोस्ट ऑर्बिट. तो अपना बोहर मैग्नेट्रॉन क्या क्या बन जाएगा, जो इलेक्ट्रॉन अपने इनर मोस्ट ऑर्बिट में रिवॉल्व कर रहा है उसके ऑर्बिटल मैग्नेटिक डाइपोल मोमेंट को हम बोलेंगे बोहर मैग्नेट्रॉन. So just please so I suggest you to please note it down. So after this we will go for whatever I told you, di para ferromagnetic materials. So note it down. So अभी देखते हैं हम magnetic material, magnetic materials. तो मैग्नेटिक मटेरियल्स कैन बी कैटेगराइज्ड इनटू 3 टाइप्स. पहला टाइप बोलते हैं डायमैग्नेटिक, डायमैग्नेटिक. सेकंड टाइप को बोलते हैं पैरामैग्नेटिक और
थर्ड टाइप को बोलते हैं फेरो मैग्नेटिक। तो आप पूछेंगे सर डायर पैराफेरो का मतलब क्या है, तो यहां पे अगर मैंने कौन सा भी मैग्नेटिक मटेरियल, ये मैग्नेटिक मटेरियल है और ये मैंने मैग्नेटिक फील्ड में छोड़ा, सो व्हेन एनी मटेरियल इज केप्ट और प्लेस्ड इन द मैग्नेटिक फील्ड, द मैग्नेटिक फील्ड विल हैव सम इम्पैक्ट ऑन दैट मैग्नेटिक मटेरियल। लेट मी रिपीट माई सेल्फ, व्हेन एनी मैग्नेटिक मटेरियल और नॉन मैग्नेटिक मटेरियल, पार्शियली मैग्नेटिक मटेरियल, एनी मटेरियल जिसको आप बोल सकते हैं, जिस मटेरियल को मैग्नेटिक फील्ड का इंपैक्ट होता है, पॉजिटिव नेगेटिव वॉट एवर, अगर वो मटेरियल हम मैग्नेटिक फील्ड में रखते हैं तो मैग्नेटिक फील्ड में रखने से वॉट इम्पैक्ट इट हैज ऑन इट बिकॉज ऑफ द मैग्नेटिक फील्ड, दैट कैन बी फाइनली एक्सप्लेन बाय द थ्री टाइप्स। फर्स्ट टाइप इज डायमैग्नेटिक, सेकेंड इज पैरा, थर्ड इज फेरोमैग्नेटिक। सो अभी देखते हैं हम पहले वाला। सो पहले हम जाते हैं डायमैग्नेटिक सब्सटेंस। तो अभी अभी जो जो मैं बोल रहा हूं एक के बाद एक उसको नोट डाउन करते जाओ, इट्स वेरी इंपॉर्टेंट। VIMP डिस्क्रिप्टिव पार्ट जैसा आता है, आपको JEE NEET CET में छोटे छोटे क्वेश्चन कभी कभी पूछे जाते हैं इन मटेरियल से, मोस्टली JEE को ज्यादा नहीं पूछते हैं, लेकिन फॉर CET दे आर आस्किंग एंड फॉर NEET दे आर आस्किंग, ओके, बट फॉर अस इट्स वेरी इंपॉर्टेंट एज आवर सब्जेक्टिव एग्जाम इज ऑल्सो देयर, एंड अपन को तो इन्फॉर्मेशन चाहिए। इसके ऊपर शायद प्रॉब्लम पूछ सकते हैं आपको, अभी तक JEE एडवांस वगैरह में इसका कुछ क्वेश्चन पूछा नहीं गया था, मैग्नेटिक मटेरियल वगैरह इसका ज्यादा नहीं पूछा था, खाली उसका प्रॉपर्टीज अपन को पढ़ना है, लेकिन आगे जाओगे तो आपको ये आने ही वाला है। आगे अगर आप फिजिक्स लेते हो, इंजीनियरिंग को जाते हो, सॉलिड स्टेट इलेक्ट्रॉनिक्स में काम करते हो, सॉलिड स्टेट फिजिक्स में काम करने लगोगे तो आपको ये सब आना ही पड़ेगा, तो उस टाइम आप मुझे कोसोगे, तो मराठी सर ने उस टाइम पढ़ाया नहीं था, आई डोंट वांट दैट, आर यू गेटिंग माय पॉइंट? सो विल गो फॉर, विदाउट वेस्टिंग टाइम विल गो फॉर द डायमैग्नेटिक मटेरियल। तो ये जो मटेरियल होते हैं वो कैसे होते हैं, तो अगर आप उनको मैग्नेटिक फील्ड में रखते हो, अगर आप उनको मैग्नेटिक फील्ड में रखते हो तो वो क्या करते हैं, दे गेट वीकली रिपेल्ड बाय द मैग्नेटिक फील्ड। तो अभी मैग्नेटिक फील्ड कैसा दिखाएंगे, सपोज यहाँ पे मैग्नेटिक फील्ड ऐसा है और डायमैग्नेटिक मटेरियल को आपने रखा है तो क्या कर जाएगा, सपोज इसके अंदर ये नॉर्थ पोल है, ये साउथ पोल है और मैग्नेटिक फील्ड ऐसा है, तो अभी ड्यू टू डायमैग्नेटिक मटेरियल क्या हो जाएगा, व्हाट विल हैपन, ये जो अंदर वाले फील्ड लाइन है वो रिपेल करेगा ना, अभी वो रिपेल करेगा मतलब क्या, वो और फील्ड लाइन इनमें से कुछ इसमें कुछ प्रॉब्लम आ जाएगा, प्रॉब्लम मतलब रिपल्शन आ जाएगा, तो वो रिपल्शन कैसे आएगा, तो फील्ड लाइन उसके अंदर नहीं घुसेंगे लेकिन एकदम नजदीक से उसके बाहर से चले जाएंगे। ठीक से ध्यान रखो, भाई फील्ड लाइन कैसे करेंगे, फील्ड लाइन्स विल नॉट गो इन टू द मटेरियल बट दे विल गो जस्ट समवॉट अवे, वो अंदर नहीं जाएंगे, तो इसीलिए इसको बोलते हैं इट इज द सब्सटेंस विच आर दे आर, तो फर्स्ट प्रॉपर्टी दे आर वीकली रिपेल्ड बाय द मैग्नेटिक फील्ड, दे आर वीकली रिपेल्ड बाय द मैग्नेटिक फील्ड, ओके, ये बन गया इसका फर्स्ट प्रॉपर्टी, दे आर वीकली रिपेल्ड बाय द मैग्नेटिक फील्ड। अभी उनके एग्जाम्पल है, वो एग्जाम्पल मैंने मेरे पास लिख के लाए, बहुत सारे एग्जाम्पल है तो मैं ध्यान में नहीं रख सकता, तो आपको एग्जाम्पल एक एक लिख के देता हूँ, वो आप ध्यान में रखो, ओके, तो अगर चाहिए तो मैं डिक्टेट करता हूँ, आप लिख के लीजिए, ओके, शैल आई स्टार्ट, ओके, लेट मी रीड, एक बार मैं रीड कर देता हूं, आप पॉइंट आउट करिए। एंटीमनी पहले वाला है, एंटीमनी दूसरा है बिस्मत, कुछ कुछ नाम मेरे को याद है लेकिन सब नाम याद नहीं, मैं आपको सब नाम देना चाहता हूं, ओके, एंटीमनी सेकंड वाला बिस्मत, नेक्स्ट कॉपर, उसके बाद लीड,
उसके बाद गोल्ड, एंटीमनी, बिस्मत, कॉपर, लीड, गोल्ड, सिल्वर, जिंक, हो गया, सिलिकॉन, क्वार्ट्स, मर्क्यूरी, अल्कोहल, सोडियम क्लोराइड, वाटर, हो गया। देखो एंटीमनी, बिस्मत, कॉपर, लीड, गोल्ड, सिल्वर, जिंक, सिलिकॉन, क्वार्ट्स, मर्क्यूरी, अल्कोहल, सोडियम क्लोराइड, वाटर, हो गया। नहीं तो पॉज करके सब सुन लो फिर से। इसके बाद नाइट्रोजन, लेकिन एनटीपी वाला नहीं, एट एसटीपी, स्टैंडर्ड टेम्परेचर एंड प्रेशर, नाइट्रोजन इनटू ब्रैकेट एट एसटीपी, हो गया। हाइड्रोजन, उसके बाद एयर, उसके बाद ऑर्गन एटसेट्रा। तो मैंने कितने नाम बता दिए, अभी बता देता हूँ आपको, फिर से रीड करके दिखाता हूँ, बाद में हम आगे जाएंगे। एंटीमनी, बिस्मत, कॉपर, लीड, गोल्ड, सिल्वर, जिंक, सिलिकॉन, क्वार्ट्स, मर्क्यूरी, अल्कोहल, सोडियम क्लोराइड, वाटर, नाइट्रोजन एट एसटीपी, हाइड्रोजन, एयर एंड ऑर्गन। तो इनको बोलते हैं डायमैग्नेटिक मटेरियल्स। ओके, तो ये सब मटेरियल के नाम आप ध्यान में रखो। कभी कभी आपको अगर थियोरेटिकल क्वेश्चन आए तो थियोरेटिकल क्वेश्चन में आपको ऑप्शन मिलेंगे और उसमें से डायमैग्नेटिक कौन सा है, पैरामैग्नेटिक कौन सा है, फेरोमैग्नेटिक कौन सा है, ये आपको ढूंढने का जरूरत पड़ सकते थे, उस टाइम आप ये करो। ओके, सो सेकंड वाला हम क्या करेंगे, अगर मैग्नेटिक मटेरियल को हम मैग्नेटिक फील्ड में डालेंगे तो क्या करता है, द फील्ड लाइंस आर जस्ट गो अवे इन द रीजन। सो कैन आई से दैट फील्ड लाइंस गेट स्कैटर्ड अवे in the region of diamagnetic substance. So when placed in magnetic field, the field lines are scattered away from the substance. हो गया। तो पहला प्रॉपर्टी, दे आर वीकली रिपेल्ड बाय द मैग्नेटिक फील्ड। अगर उसको मैग्नेटिक फील्ड में रखे तो क्या होता है, फील्ड लाइंस आर स्कैटर्ड अवे इन द सब्सटेंस। अभी दूसरा वाला क्या करेंगे, अभी देखो मैं एक कॉम्बिनेशन लेता हूं। ओके, क्या लेता हूं, दो मैग्नेट लेता हूं और एक वॉच ग्लास लेता हूं। You are knowing watch glass, chemistry में पढ़ा होगा, bio तो आपको नहीं है लेकिन watch glass आपको मालूम होता है, concave ऐसा होता है, dish, थाली नहीं बोल सकते, कांच का dish, okay, watch glass उसको बोलते हैं। तो watch glass लेते हैं हम और क्या करते हैं, तो अपना भी सेटअप बनाते हैं। केस वन में क्या करते हैं, दो मैग्नेट को एक दूसरे के नजदीक खड़ा कर देते हैं। ओके, और केस टू में क्या करते हैं, उन्हीं मैग्नेट को थोड़ा सा एट ए डिस्टेंस, सम डिस्टेंस अपार्ट उनको प्लेस कर देते हैं। तो इस केस में मेरा ये कैसे बन जाएगा, वॉच ग्लास बन गया ये। ओके, इस केस में वॉच ग्लास कैसे बन गया, वही वॉच ग्लास। ओके, तो क्या होता है यहां पे हम डायमैग्नेटिक मटेरियल भर दिया उसमें, आई हैव फिल्ड द वॉच ग्लास विद द डायमैग्नेटिक मटेरियल। तो अपन ने क्या किया, केस वन और केस टू में इसको वॉच ग्लास इसमें डाल दिया। तो पहले केस में क्या होता है, ये ऐसे बीच में ऐसे हो जाता है, इसको बोलेंगे डाई मैग्नेटिक लिक्विड, ये वॉच ग्लास और ये पोल्स नियरर टू इच अदर। तो यहां पे दो पार्ट पड़ते हैं, एक पार्ट पड़ता है मिडल वाला
और दूसरा पार्ट पड़ता है एंड वाला। तो यहां पे क्या होता है, मिडल वाला पार्ट जो बनता है उसमें स्ट्रॉन्ग मैग्नेटिक फील्ड बनता है, तो स्ट्रॉन्गर एंड वीकर। तो यहां पे क्या बनता है, स्ट्रॉन्गर पार्ट मिडल में बन जाता है, ये आपको ध्यान में रखना है, और वीकर पार्ट एंड्स को बन जाता है यहां पे। और वही अगर आप दो पोल पीस को थोड़ा सा एक दूसरे से, पोल्स आर फार अपार्ट, फार म्हणजे एकदम नाही घ्यायचं त्यांना, पोल्स का एकदम लांब घ्यायचं, इतना भी नहीं उसको लेने गया, थोड़ा सा फार अपार्ट किया, तो उसमें क्या बन जाता है, इसके उल्टा बन जाता है, ये ऐसे बन जाता है एक बबल की तरह, बीच में वो ये होता है। तो यहां पे उल्टा लिखेंगे, यहां पे स्ट्रॉन्गर कहां रहेगा, उल्टा रहेगा एट एंड्स, एंड वीकर, वीकर कहां रहेगा एट मिडल। ओके हो गया, सो दैट वाज स्मॉल एक्सपेरिमेंट। ये एक्सपेरिमेंट करने का जरूरत नहीं है, अपन को ये पूछते हैं इसीलिए मैंने आपको दे दिया, ये कभी कभी अपन को पूछते हैं। सो आई सजेस्ट यू टू नोट दिस डाउन, देन वी विल गो फॉर द नेक्स्ट पॉइंट। ओके ओके बेटा, इसके बाद हम सीखेंगे आगे की प्रॉपर्टी। तो हम सीख रहे थे डायमैग्नेटिक सब्सटेंस और मटेरियल्स। सपोज अगर मैंने अभी एक डायमैग्नेटिक रॉड लिया, केप्ट इन यूनिफॉर्म मैग्नेटिक फील्ड, क्या करेगा वो बाद में पूरा करेंगे। तो एक मैंने डायमैग्नेटिक रॉड लिया और उसको यूनिफॉर्म मैग्नेटिक फील्ड, तो मतलब कैसे करेंगे, एक मैग्नेटिक पोल ले लेंगे नॉर्थ पोल, यहां पे एक साउथ पोल ले लेते हैं, ओके ये नॉर्थ बन गया, ये मेरा साउथ बन गया, और उनके बीचों बीच मैंने वो रॉड लगाया। तो यहां पे मैग्नेटिक फील्ड कैसा बनेगा, मैग्नेटिक फील्ड विल लुक लाइक दिस, तो अभी क्या होता है, इसको अगर मैं यहां पे रखा है तो क्या होता है वो दिखाते हैं। तो वो रॉड होता है, इट ऑसिलेट्स, बट आफ्टर दैट इट सेटल्स इटसेल्फ इन द डायरेक्शन परपेंडिकुलर टू द डायरेक्शन ऑफ मैग्नेटिक फील्ड। रॉड कैसे रहेगा, तो अगर ये वाला आपका मैग्नेटिक फील्ड है तो रॉड परपेंडिकुलर रहेगा, यहां पे दिखा नहीं सकते इसलिए मैंने ऐसे दिखाया। तो इफ द डायमैग्नेटिक रॉड इज केप्ट इन द यूनिफॉर्म मैग्नेटिक फील्ड, इट सेटल्स इटसेल्फ परपेंडिकुलर टू द डायरेक्शन ऑफ मैग्नेटिक फील्ड। सो ये इंपॉर्टेंट प्रॉपर्टी है, आपको कहीं पे भी पूछी जा सकती है। तो हमने दो इंपॉर्टेंट प्रॉपर्टी देखा, पहले हम वॉच ग्लास लिया, वॉच ग्लास में अगर हमने लिक्विड डाला है, नीचे आपने पोल पीस नजदीक रखा है, सो इन द वेरी नियर डिस्टेंस इफ द पोल पीसेस आर देयर एंड इफ वी आर कीपिंग द वॉच ग्लास, व्हाट इज हैपनिंग, ऐसा बीच में डिप्रेस हो जाता है, मतलब बीच में स्ट्रॉन्ग एट द एंड्स वीक हो जाता है। अगर वही को हम फार अपार्ट करते हैं उल्टा हो जाता है, बीच में वीक हो जाता है बाद में स्ट्रॉन्ग हो जाता है, ओके एंड्स पे स्ट्रॉन्ग हो जाता है, तो बीच में ऐसा बबल जैसा ये डिप्रेस होता था वो उल्टा उल्टा उठ के आएगा ऊपर। और यहाँ पे अगर रॉड मैंने लिया है और डायमैग्नेटिक रॉड अगर उसको रखा है मैग्नेटिक फील्ड में, सो इट विल अलाइन इटसेल्फ परपेंडिकुलर टू द डायरेक्शन ऑफ मैग्नेटिक फील्ड। आर यू गेटिंग माय पॉइंट, इसको नोट डाउन करो, इसके बाद हम आगे जाएंगे। ओके हो गया, ओके और लास्ट प्रॉपर्टी, लास्ट बट नॉट द लिस्ट, वेरी इंपॉर्टेंट, डायमैग्नेटिक मटेरियल्स लूज देयर मैग्नेटिक प्रॉपर्टीज एज सून एज द मैग्नेटिक फील्ड इज रिमूव्ड।
तो ये क्या है, ये भी मैग्नेटाइज होता है ना, खाली वो क्या होता है, उल्टा होता है, उल्टा डायरेक्शन में मैग्नेटाइज होता है, लेकिन होता है और वीकली मैग्नेटाइज होता है। तो अगर हम इसको रिमूव कर देते हैं तो जो कुछ प्रॉपर्टी डायमैग्नेटिक मटेरियल में है उसके अंदर है, सो वॉट एवर आर द प्रॉपर्टीज इन द डायमैग्नेटिक मटेरियल दे आर नॉट सर्वाइविंग। तो अगर हम मैग्नेटिक फील्ड रिमूव कर दें तो डायमैग्नेटिक मटेरियल उसका मैग्नेटिक प्रॉपर्टीज रिटेन नहीं कर सकता है। सो फ्रेंड्स, वी हैव लर्न दैट द डायमैग्नेटिक मटेरियल्स दे लूज देयर मैग्नेटिक प्रॉपर्टीज एज सून एज द मैग्नेटिक फील्ड गेट्स रिमूव। सो बेटा, एज आई टोल्ड यू, दे ऑल दे आर गेटिंग मैग्नेटाइज बट इन द वेरी डिफरेंट वे। दिस डायमैग्नेटिक दे आर गेटिंग वीकली repelled by the magnetic field. Some are there, they are getting weakly attracted by the magnetic field. Some are there which are strongly attracted by the magnetic field. इसका मतलब क्या है? किसी भी मटेरियल को मैग्नेटाइज करते समय, अभी हम परमानेंट मैग्नेट का सोचते हैं, तो अगर अपने को परमानेंट मैग्नेट बनाना है, आई वॉन्ट टू फॉर्म अ परमानेंट मैग्नेट, तो परमानेंट मैग्नेट बनाने के लिए क्या चाहिए मुझको? आई वॉन्ट द मटेरियल विच विल रिटेन इट्स प्रॉपर्टीज, मैग्नेटिक प्रॉपर्टीज, एज इफ आई हैव रिमूव्ड द मैग्नेटिक फील्ड। तो मैग्नेट बनाने के लिए क्या करते हैं, पहले मैग्नेटिक मटेरियल लेते हैं, उसको एक मशीन में डालते हैं, मशीन मतलब क्या होता है, बाजू से स्ट्रॉन्ग मैग्नेटिक फील्ड अप्लाई करते हैं। तो अगर डायमैग्नेटिक मटेरियल होगा तो क्या हो जाएगा, जब तक वो मैग्नेटाइजिंग फील्ड रहेगा टिल दैट टाइम दैट विल बी ओके, मीन्स इट विल बी मैग्नेटिक, बट वंस दैट फील्ड विल बी रिमूव द मैग्नेटिक डायमैग्नेटिक सब्सटेंस विल नॉट बी एबल टू रिटेन इट्स मैग्नेटिक प्रॉपर्टीज, दैट इज अ ड्रॉबैक फॉर द डायमैग्नेटिक सब्सटेंस। आर यू गेटिंग माय पॉइंट? ओके, सो नेक्स्ट गो फॉर अनदर मटेरियल, नेक्स्ट पॉइंट, दैट इज कॉल्ड एज अ पैरा मैग्नेटिक मटेरियल। सो आई विल गो फॉर द पैरा मैग्नेटिक मटेरियल। थोड़ा पैरा मैग्नेटिक मटेरियल ये डायमैग्नेटिक के उल्टा होता है। तो डायमैग्नेटिक कैसे था, दे आर गेटिंग weakly repelled by the magnetic field. So they are the substance, they are weakly attracted by the magnet or magnetic field. तो अगर मैंने paramagnetic substance को रखा है magnetic field में तो क्या हो जाएगा, पहले मैंने आपको बताया था कि field line कैसे था, ये north है और ये सपोज south है, तो पहले तो इसका फील्ड लाइन ऐसे था, है ना, साउथ से नॉर्थ, है ना। तो अभी क्या हो जाएगा, यहाँ पे ये अट्रैक्ट होता है, तो यहाँ पे मेरे को साउथ लिखना पड़ेगा, यहाँ पे नॉर्थ लिखना पड़ेगा, मतलब वो अट्रैक्ट होता है ना, मतलब नॉर्थ को कौन अट्रैक्ट करेगा, साउथ करेगा, और साउथ को नॉर्थ करेगा। तो इसके लिए मैं ऐसे लिखता हूँ, अगर ये ऐसे है तो मेरा फील्ड लाइन कैसे बनेगा, दे आर वीकली अट्रैक्टेड, मतलब फील्ड लाइन तो कॉम्प्रेस हो जाएगा, कॉम्प्रेस मतलब ये ऐसा जा रहा है ना, तो थोड़ा इधर आएगा तो ऐसा इधर झुकेगा और ऐसे चला जाएगा, यहां से भी इधर आ रहा है थोड़ा सा अंदर घुसेगा बाहर चला जाएगा, ओके, थोड़ा सा एक फील्ड लाइन थोड़ा सा अंदर जाके बाहर चला जाएगा, थोड़ा सा इतना है। तो वीकली, तो वीकली अट्रैक्ट करने के लिए ऐसे दिखाते हैं। आर यू गेटिंग माय पॉइंट? तो डायग्राम बनेगा इसका ऐसा, सो दे आर गेटिंग वीकली attracted by the magnetic field. So when kept in the magnetic field, the field lines are weakly attracted towards the weakly compressed. Okay, so field lines are compressed in the region of the paramagnetic material. Okay, so when placed in magnetic field, then the field lines are कैसे होते, compressed, slightly बोलने का इसको, क्योंकि ये क्या है, weakly attracting, compressed near the region of कौन से, अपने paramagnetic मटेरियल। तो जहां जिस रीजन में अपना पैरामैग्नेटिक मटेरियल है उस रीजन में क्या हो जाएगा, फील्ड लाइंस विल गेट
डायमैग्नेटिक में हमने क्या सीखा था, वो फील्ड लाइंस ऐसे जाके ऊपर से ऐसे जाते थे, तो इसके लिए ये अगर वीकली अट्रैक्टेड है तो फील्ड लाइंस पक्का कैसे बन जाएगा, इट विल बी कॉम्प्रेस्ड। ओके सो नोट डाउन दिस एंड विल गो फॉर द नेक्स्ट प्रॉब्लम। तो फ्रेंड्स अभी इसका आपने नोट डाउन किया है, अभी इसका एग्जाम्पल्स लेते हैं। तो पहले जैसे आपको बताया था, अभी एग्जाम्पल मैं आपको देता हूँ, एक एक एग्जाम्पल आप उसका लिख के लो। एग्जाम्पल कौन कौन से हैं, एग्जाम्पल में पहला आता है एल्यूमिनियम, पहले क्या आएगा आपका एल्यूमिनियम, बाद में सोडियम, सोडियम के बाद में कैल्शियम, कैल्शियम के बाद में क्रोमियम, मैंगनीज, ऑक्सीजन एट एसटीपी, प्लैटिनम एंड कॉपर क्लोराइड। सो लेट मी रिपीट, नाम को आप एक एक नाम को ठीक से लिख के ले लो, एल्यूमिनियम, सोडियम, कैल्शियम, क्रोमियम, मैंगनीज, ऑक्सीजन एट एसटीपी, प्लैटिनम एंड कॉपर क्लोराइड। ये तो कोई नहीं, ये सब नाम हुए पैरामैग्नेटिक मटेरियल के। ओके इसके बाद क्या होता है, अगर पैरामैग्नेटिक मटेरियल रॉड को, अभी वो जो प्रॉपर्टीज है, तो अगर पैरामैग्नेटिक रॉड है आपका तो कैसे हो जाएगा। तो डायमैग्नेटिक के लिए मैंने कैसे सीखा था, इफ द डायमैग्नेटिक रॉड इज केप्ट इन द मैग्नेटिक फील्ड, वो कैसे होता था, वो मैग्नेटिक फील्ड को परपेंडिकुलर अलाइन करता था। तो ये जो है वो अगर अट्रैक्ट कर रहा है तो इट विल गेट पैरेलल बट इन द अपोजिट डायरेक्शन। ओके तो इट विल बी अलाइन पैरेलल टू द मैग्नेटिक फील्ड, तो उसको भी निकाल देता हूं। तो मैं क्या लिखूंगा, अ पैरामैग्नेटिक रॉड प्लेस्ड इन यूनिफॉर्म मैग्नेटिक फील्ड, पैरामैग्नेटिक रॉड प्लेस्ड इन यूनिफॉर्म मैग्नेटिक फील्ड अलाइंस इटसेल्फ पैरेलल टू द मैग्नेटिक फील्ड, मतलब जो डायरेक्शन है उसी डायरेक्शन में वो अलाइन करता है। तो अगर मैं डायग्राम निकालू इसका तो कैसे बन जाएगा, जैसे मैं हमने पहले बनाया था वैसे ही बन जाएगा। ये बन जाएगा नॉर्थ पोल, ये बन जाएगा साउथ पोल, ये बीच में बन गया मेरा मैग्नेटिक फील्ड, तो वो भी उसको इन द मैग्नेटिक फील्ड रीजन इट विल गेट सेटल। तो अगर मैंने यहाँ पे उसको सेट कर दिया, तो ये बन जाएगा मेरा रॉड विच हैज सेटल्ड इटसेल्फ पैरेलल टू द मैग्नेटिक फील्ड, तो ये बन गया मेरा पैरामैग्नेटिक रॉड। तो अगर चाहिए तो आप डायग्राम भी निकाल के ले सकते हैं। इसके बाद मैं आपको क्या बोलने वाला हूँ, आपको मैं बोलने वाला हूँ इसको डिफरेंशिएशन के टर्म्स में लिखने के लिए। जैसे मैंने पहले डाई सिखाया, बाद में अभी पैरा सिखा रहा हूँ, बाद में फेरो सिखाऊंगा, तो इसको डिस्टिंक्शन के टर्म में लिखा तो काफी बेहतर होगा। ओके सो आई विल सजेस्ट यू टू नोट दिस डाउन। ओके इसके बाद बेटा हम सीखेंगे फेरोमैग्नेटिक मटेरियल, सो आफ्टर दिस वी विल गो फॉर द फेरोमैग्नेटिक मटेरियल। और भी एक चीज है, वो होता है मैग्नेटिक ससेप्टिबिलिटी और मैग्नेटिक परमियाबिलिटी, रिलेटिव परमियाबिलिटी, म्यू आर एंड काय। तो म्यू आर एंड काय का टेबल मैं आपको बाद में सेपरेटली दे दूंगा, एक मेरे पास पीडीएफ है, आई हैव टू फाइंड इट। तो उसमें मैंने टेबलेट किया है, पैरामैग्नेटिक के लिए क्या है, डाई के लिए क्या है, फेरो के लिए क्या है, तो वो मैं आपको बाद में दे दूंगा, दैट इज वेरी इंपॉर्टेंट फॉर द एग्जाम पर्पस। ओके सो नाउ विल गो फॉर द फेरोमैग्नेटिक मटेरियल, ये एकदम पॉपुलर मटेरियल है। बिफोर स्टार्टिंग विद फेरोमैग्नेटिक मटेरियल एक चीज आपको बोलना मैं भूल गया, जैसे मैंने बताया डायमैग्नेटिक मटेरियल के लिए वो अपना प्रॉपर्टीज है वो रिटेन नहीं करते, वैसे ही पैरामैग्नेटिक मटेरियल के लिए वो अपना जो प्रॉपर्टीज है वो रिटेन नहीं करते। जैसे डायमैग्नेटिक वीकली रिपेल्ड, पैरामैग्नेटिक वीकली अट्रैक्टेड। ओके सो वो दोनों भी रिटेन नहीं करते, लेकिन ये जो है ये परमानेंट मैग्नेट बनाने के लिए काम आता है। मतलब क्या होता होगा, एक बार उसको अगर मैग्नेटाइज करो, आफ्टर मैग्नेटाइजिंग वंस इट विल बी कीपिंग इट्स मैग्नेटिक प्रॉपर्टीज इंटैक्ट। दूसरी चीज,
पैरामैग्नेटिक मटेरियल के लिए और एक चीज हमने प्रायर सीखा है, क्या सीखा है? वो सीखा था हम पैरामैग्नेटिक ससेप्टिबिलिटी। तो मैं आई विल सजेस्ट यू आप इस वीडियो को पॉज करके उसको फिर से उसको देखो, तो आपको ऐसे दिखा था ना। तो यहां से मैं क्या बोल सकता हूँ, यहां से अगर ये दिख रहा है मुझे तो का इज इक्वल टू सी अपॉन टी, तो मैं पैरामैग्नेटिक सब्सटेंस के लिए मैं एक ये लिख सकता हूँ, एक प्रॉपर्टी और भी लिख सकता हूँ। क्या लिख सकता हूँ? दे ओबे क्यूरीज लॉ। कौन सा लॉ यूज कर ओबे करते थे पैरामैग्नेटिक मटेरियल? दे ओबे क्यूरीज लॉ। कौन सा? पैरामैग्नेटिक मटेरियल। तो एक ये और है, ये आपको उधर लिख के लेना पड़ेगा। सो आई विल सजेस्ट यू नोट दिस डाउन, देन विल गो फॉर द फेरोमैग्नेटिक मटेरियल्स। ओके, सो फेरोमैग्नेटिक मटेरियल्स नंबर वन, दे आर स्ट्रॉन्गली अट्रैक्टेड बाय मैग्नेट। तो वही चीज है, अगर एक मटेरियल लिया मैंने और उसको मैग्नेटिक फील्ड में रखा है तो क्या कर जाएगा? मैग्नेटिक फील्ड लाइन से वो क्राउडेड बन जाएंगे। तो ये ऐसी फील्ड लाइन जा रही है तो ये ऐसे नीचे जाएगी, अंदर जाएगी, उसके पूरा अंदर जाएगी। तो वो सब रीजन के फील्ड लाइन से उसको आप ऐसे दिखाना पड़ेगा। तो फॉर फेरोमैग्नेटिक मटेरियल ये इंपॉर्टेंट है। तो अगर ये नॉर्थ है, ये अगर साउथ है, तो ये ऑफकोर्स साउथ बन जाएगा, ये नॉर्थ बन जाएगा, बाकी सब सेम है। खाली क्या करेंगे, अट्रैक्ट हो जाएगा, लेकिन स्ट्रांगली अट्रैक्ट हो जाएगा। ओके, एंड व्हेन दे आर केप्ट इन द मैग्नेटिक फील्ड, व्हेन केप्ट इन रीजन ऑफ मैग्नेटिक फील्ड, अगर उनको रीजन ऑफ मैग्नेटिक फील्ड के रीजन में हम अगर उसको प्लेस करते हैं, व्हेन केप्ट इन द रीजन ऑफ मैग्नेटिक फील्ड दे ट्राई टू गो फ्रॉम वीकर पार्ट टू स्ट्रॉन्गर पार्ट, वीक टू स्ट्रॉन्ग को जर्नी करते हैं। तो व्हेन केप्ट इन द रीजन ऑफ मैग्नेटिक फील्ड दे गो फ्रॉम वीकर पार्ट टू द स्ट्रॉन्गर पार्ट, ये इंपॉर्टेंट थिंग है फेरोमैग्नेटिक मटेरियल। सो आई सजेस्ट यू टू नोट इट, नोट दिस डाउन। ओके, तो आफ्टर दिस हम फिर से फेरोमैग्नेटिक मटेरियल को अगर दो पोल पीस के बीच में रखें तो क्या होता है? उल्टा होता है। जो हमने सीखा था डायमैग्नेटिक मटेरियल के, उसके उल्टा यहाँ पे हो जाता है। इफ अ फेरोमैग्नेटिक लिक्विड इज प्लेस्ड बिटवीन पोल पीसेस ऑफ मैग्नेट, देन क्या होता है? केस वन, अगर नजदीक है वो नॉर्थ, ये साउथ, अगर वो नजदीक है तो ऐसा पैटर्न बनाता है। तो मिडल में स्ट्रांग, मिडल में वीक, बाजू में स्ट्रांग। और केस टू क्या होता है? दे आर क्वाइट अ डिस्टेंस अपार्ट। तो यही वॉच ग्लास ऐसे रख दे तो भी ये क्या करता है, ऐसा वाला रीजन बनाता है। तो बीच में वो ये करता है, कॉम्प्रेशन करता है, डिप्रेस। ओके, वो डिप्रेशन हो जाता है, उसके अंदर डिप्रेशन आ जाता है। ठीक है, लिखने का जरूरत नहीं है, ठीक है, आपको समझेगा वो। ओके, और इसके बाद में फोर्थ वन, इफ अ फेरोमैग्नेटिक रॉड, अगर मैग्नेटिक फील्ड में आप रखोगे, इफ यू कीप द फेरोमैग्नेटिक रॉड इन द रीजन ऑफ द मैग्नेटिक फील्ड, तो क्या बन जाएगा देखते हैं अभी। ये नॉर्थ बन गया, साउथ बन गया, साउथ बनाता हूं,
ये बन गया फील्ड लाइन। तो ये भी खुद को क्या करता है, अलाइन करता है, इट अलाइंस इटसेल्फ इधर वे पैरेलल टू द मैग्नेटिक फील्ड। लेकिन कैसे करेगा, अपोजिट करेगा, उसके अपोजिट, मैग्नेटिक फील्ड के अपोजिट। सो इन दिस वे वी हैव स्टडीड दिस ऑल प्रॉपर्टीज अबाउट द डायमैग्नेटिक पैरामैग्नेटिक फेरोमैग्नेटिक। अरे हाँ, और एक फेरोमैग्नेटिक मटेरियल का एक प्रॉपर्टी और भी एक बचा है, उसको बोलते हैं अभी हमने सीखा था क्यूरीविस लॉ। तो ससेप्टिबिलिटी ऑफ द फेरोमैग्नेटिक मटेरियल इज सी डैश अपॉन टी माइनस टी सी, और टी सी को क्या बोलते हैं हम, क्यूरी टेम्परेचर बोलते हैं। तो अगर ये प्रॉपर्टीज में आता है, सो इफ फेरोमैग्नेटिक सब्सटेंस हीटेड, मैं फिर से लिखता नहीं हूं, इफ फेरोमैग्नेटिक सब्सटेंस आर हीटेड वो क्या बन जाते हैं, वो फेरो से पैरामैग्नेटिक बन जाते हैं एक स्पेसिफिक टेम्परेचर को, और वो टेम्परेचर को हम बोलते हैं क्यूरी टेम्परेचर। और दिखाने के लिए आपका काय एम दैट इज ससेप्टिबिलिटी इज सी डैश अपॉन टी माइनस टी सी, और टी सी को बोलते हैं क्यूरी टेम्परेचर। तो दिस इज वेरी इंपॉर्टेंट फॉर प्रॉब्लम सॉल्विंग। आपको जब प्रॉब्लम सॉल्विंग आएगा, एट द टाइम ऑफ प्रॉब्लम सॉल्विंग यू विल बी सपोज टू सॉल्व द प्रॉब्लम्स विद क्यूरी टेम्परेचर। सो विल गो फॉर नेक्स्ट लास्ट बट नॉट द लिस्ट। सो फ्रेंड्स, वी हैव सीन दैट फॉर द पैरामैग्नेटिक सब्सटेंस हाउ द प्रॉपर्टीज वी कैन स्टडी, प्रॉपर्टीज फॉर द पैरामैग्नेटिक फेरोमैग्नेटिक लिक्विड। सो फ्रेंड, वी हैव सीन द प्रॉपर्टीज फॉर द फेरोमैग्नेटिक सब्सटेंस। इसके बाद आप लोग को मालूम होना चाहिए फेरोमैग्नेटिक सब्सटेंस कौन कौन से होते हैं। तो पॉपुलर आपको तो मालूम है, आयरन है, कोबाल्ट है, निकेल है, ओके। उसके बाद दो है, एक है गैडोलिनियम, उसके उसका थोड़ा सा प्रोनाउंसिएशन ये है इसको गैडोलिनियम, और भी एक है, वो है डाइस्प्रोजियम और डिस्प्रोजियम। ऐसे दो है वो भी फेरोमैग्नेटिक प्रॉपर्टी दिखाते हैं, बाकी आपके आयन कोबाल्ट निकल तो और प्रॉपर्टी दिखाते हैं, और ये दो एडिशनल सब्सटेंसेस है विच आर शोइंग द फेरोमैग्नेटिक प्रॉपर्टीज। तो लास्ट पॉइंट फ्रॉम द फेरोमैग्नेटिज्म इज लास्ट बट नॉट द लिस्ट, दैट इज द हिस्टेरेसिस लॉ। हिस्टेरेसिस लॉ, तो हिस्टेरेसिस लॉ ये ग्राफ होता है, किसके वर्सेस का, किसका ग्राफ होता है वो दिखाता हूं आपको। इट इज अ ग्राफ ऑफ, हाँ आपको एक ये सिलेबस में, अभी सिलेबस से निकाल दिया है, पूरा थियरी इसका नहीं है आपको अभी, सो फॉर ट्वेल्थ बोर्ड टोटल थियरी इज नॉट देयर। लेकिन हिस्टेरेसिस नहीं सिखाया तो मैंने मैग्नेटिज्म क्या सिखाया आपको, ये भी बात है ना। तो हिस्टेरेसिस हालांकि नहीं सिखाया तो भी उसका प्रॉब्लम वगैरह भी आता ही है आपको, कॉम्पिटिटिव वगैरह में वो आता है, तो हिस्टेरेसिस अपन को सिखाना पड़ेगा, इसलिए मैंने देख रखा है। लेकिन बोर्ड के लिए अभी हिस्टेरेसिस रखा नहीं है, आपका जो ओसवाल वगैरह पब्लिकेशन है उसमें आपको दिख जाएगा। तो ये बन गया बी, और इसको बोलता हूं मैं एच। तो ग्राफ ऑफ मैग्नेटिक इंडक्शन, देखो किसका किसके वर्सेस का ग्राफ है, ग्राफ ऑफ मैग्नेटिक इंडक्शन इसको बी बोलता हूं, वर्सेस मैग्नेटाइजिंग फील्ड, किस किस का ग्राफ है, इट इज अ ग्राफ ऑफ मैग्नेटिक इंडक्शन वर्सेस मैग्नेटाइजिंग फील्ड। तो इसको बोलेंगे हम मैग्नेटिक इंडक्शन, ये बन जाएगा मेरा मैग्नेटिक इंडक्शन, और उसी टाइम ये बन जाएगा मेरा मैग्नेटाइजिंग फील्ड। तो क्या बन जाता है, अगर कौन सा भी मैं मोस्टली फेरोमैग्नेटिक सब्सटेंस, ओके
क्योंकि फेरोमैग्नेटिक में क्या होते हैं, हाँ और एक चीज बताना भूल गए, तो बच्चों क्या होता है, आई टोल्ड फॉर द डायमैग्नेटिक सब्सटेंस इट इज नॉट एबल टू रिटेन इट्स मैग्नेटिक प्रॉपर्टीज एज सून एज द मैग्नेटिक फील्ड इज रिमूव, द सेम फॉर द पैरामैग्नेटिक मटेरियल। पैरामैग्नेटिक मटेरियल भी क्या होता है, इट इज नॉट एबल टू रिटेन इट्स मैग्नेटिक प्रॉपर्टीज, लेकिन फेरोमैग्नेटिक मटेरियल में ये खास बात है, दिस इज द वेरी सीक्रेट थिंग इन द फेरोमैग्नेटिक मटेरियल। कौन सा सीक्रेट थिंग, कि इफ एज इफ वी विल रिमूव द मैग्नेटाइजिंग फील्ड, वी विल रिमूव द मैग्नेटाइजिंग फील्ड, द फेरोमैग्नेटिक सब्सटेंस इज एबल टू रिटेन इट्स मैग्नेटिक प्रॉपर्टीज, तो इसकी वजह से ये हिस्टेरेसिस लूप बहुत पॉपुलर हुआ है। तो इसलिए क्या करते हैं, बीच में एक फेरोमैग्नेटिक सब्सटेंस लेते हैं, सो इट विल टेक फर्स्ट द फेरोमैग्नेटिक सब्सटेंस इन बिटवीन, देन विल ट्राई टू अप्लाई द मैग्नेटाइजिंग फील्ड। तो व्हाट विल हैपन, ड्यू टू अप्लाइंग मैग्नेटाइजिंग फील्ड देयर विल बी मैग्नेटिक इंडक्शन फॉर द फेरोमैग्नेटिक सब्सटेंस, मतलब एकदम सिंपल भाषा में इफ आई विल इंक्रीज मैग्नेटाइजिंग फील्ड, मैग्नेटाइजिंग फील्ड को इंक्रीज करने के बाद अपना जो फेरोमैग्नेटिक सब्सटेंस है वो मैग्नेटाइज होने लगेगा, और वो कितना मैग्नेटाइज होने लगेगा, वो मिलेगा मुझे बी से, तो डिग्री ऑफ मैग्नेटाइजेशन विल बी गिवन बाय बी, हाउ मच मैग्नेटाइजिंग वी आर डूइंग दैट विल बी गिवन बाय एच। तो ये एच पॉजिटिव नेगेटिव दोनों में आता है, इसका मतलब क्या है, एच अगर पॉजिटिव है तो यहां पे सपोज मैं ऐसा रखूंगा नॉर्थ और साउथ रखूंगा, तो बाद में अगर एच निगेटिव बन जाते हैं, मतलब यहां साउथ और यहां नॉर्थ है, मतलब रिवर्स इन द डायरेक्शन ऑफ मैग्नेटिक फील्ड, तो ये पॉजिटिव निगेटिव का ये दिस इज द थिंग। तो इसको अगर मैंने ओरिजिन पकड़ा, आई हैव टेकन दिस एज ओरिजिन, नाउ व्हाट आई विल डू इज दैट इफ आई विल स्टार्ट टू मैग्नेटाइज द गिवन मैग्नेटिक मटेरियल, then as soon as I increase the magnetizing field, the magnetic induction also increase in this way. At first it increases rapidly, then it increases slowly in the positive, H is positive, मतलब यहाँ पे उसको इंक्रीज करे और एक डिरेक्शन में, एक सपोज ये पॉजिटिव डिरेक्शन, इसको ऊपर करते पॉजिटिव नेगेटिव मतलब पोलैरिटी, इसके बाद वो यहां तक चला गया। इसके बाद हम क्या करेंगे, अभी जैसे उसको इंक्रीज किया था, वी विल ट्राई टू डिक्रीज अगेन द मैग्नेटाइजिंग फील्ड। तो एक्चुअली अगर मैग्नेटाइजिंग फील्ड को मैंने डिक्रीज किया तो आइडियली ये कैसे बनना चाहिए, इट शुड कम, इट शुड रिट्रेस द सेम पाथ, लेकिन वो फेरोमैग्नेटिक मटेरियल है, मेरे को मालूम है, एज आई विल रिमूव द मैग्नेटिक मैग्नेटाइजिंग फील्ड स्टिल इट विल हैव सम मैग्नेटिक प्रॉपर्टीज इन इट, तो इसीलिए ये कैसे बन जाएगा, इसका ग्राफ होता है ये ऐसे आता है और यहां पे आता है, मतलब व्हेन द मैग्नेटाइजिंग फील्ड इज जीरो स्टिल इट हैज सम वैल्यू ऑफ मैग्नेटिक इंडक्शन रिमेनिंग इन इट, तो इसको बोलते हैं हम, इसी को बोलते हैं हम रिटेंटिविटी, इसको क्या बोलते हैं रिटेंटिविटी, इसी को बोलते हैं हम रिमेनेंस, रिमेनेंस कितना रिमेन है, तो इसको बोलते हैं रिटेंटिविटी और रिमेनेंस। रिटेंटिविटी का डेफिनेशन कर क्या कर सकते हैं, द अमाउंट, यहाँ पे नहीं करते बाद में करते हैं, मैं आपको सेपरेटली करके दिखाता हूँ, इसका इतना अच्छा किया है इसको मैं ये नहीं करता, इसके आगे बताता हूँ रिटेंटिविटी का डेफिनेशन। इसके बाद सपोज इसको मैंने कंटिन्यू किया, इसको मैंने अभी कंटिन्यू किया तो क्या बन जाएगा, देखो फर्दर आई विल रिवर्स द डायरेक्शन ऑफ एच, मतलब जो नॉर्थ साउथ था उसको अभी साउथ नॉर्थ किया और फिर से उसका वैल्यू है मैग्नीट्यूड इंक्रीज किया, तो ये फर्दर मूव होने लगता है, मूव होने लगता है और इंक्रीज करता है और एक चीज को रुक जाता है, रुक जाता है मतलब यहां से मैं फिर से उसका वैल्यू चेंज करूंगा, तो ये मैक्सिमम इधर का वैल्यू है, जैसे इधर मेरा मैक्सिमम वैल्यू था वैसे इधर का मैक्सिमम है। अभी क्या किया, फिर से जितना इंक्रीज किया था
मैं उसको डिक्रीज करता हूँ। फिर से वो क्या दिक्कत है, एक्चुअली अभी ऐसे गया, ये ऐसे ऐसे आ रहा है, ये ऐसे आ रहा है, अभी ये ऐसे आ रहा है, तो ऐसे जाना चाहिए ना, वो नहीं जाता है। तो फिर से वो थोड़ा यहाँ पे बच जाता है, फिर से उसको पोलैरिटी चेंज करके इंक्रीज किया, फिर से वो बढ़ने लगता है और जितना पहले था उधर रह जाता है। तो ये लिफ्ट के जैसा ये जो आपको डायग्राम बनाया है इसको बोलते हैं हिस्टेरेसिस लूप। सो इट इज अ ग्राफ ऑफ मैग्नेटिक इंडक्शन वर्सेस मैग्नेटाइजिंग फील्ड। एट फर्स्ट व्हाट वी लर्न, फर्स्ट द मैग्नेटाइजिंग फील्ड, द मैग्नेट्यूड ऑफ मैग्नेटाइजिंग फील्ड इज इंक्रीज्ड, देन इट इज ऑब्जर्व दैट द मैग्नेटिक इंडक्शन इंक्रीजेस फर्स्ट रैपिडली देन स्लोली। एट वन पॉइंट वी हैव अगेन डिक्रीज द मैग्नेटाइजिंग फील्ड। सो एज वी डिक्रीज द मैग्नेटाइजिंग फील्ड एंड मेक इट जीरो, इट इज एक्सपेक्टेड दैट माई मैग्नेटिक इंडक्शन शुड बी जीरो, बट इट डज नॉट रिमेन जीरो। सो वैल्यू ऑफ द मैग्नेटिक इंडक्शन रिमेनिंग इन द मटेरियल इज कॉल्ड एज द रिमेनेंस और रिटेंटिविटी। और ये जो पोर्शन है, ये जो पोर्शन उसको बोलते हैं कर्सिविटी। इसको क्या बोलते हैं हम, इसको बोलते हैं कर्सिविटी। उसका डेफिनेशन कैसे करेंगे, अमाउंट ऑफ रिवर्स मैग्नेटिक मैग्नेटाइजिंग फील्ड, द मैग्नीट्यूड ऑफ रिवर्स मैग्नेटाइजिंग फील्ड रिक्वायर्ड टू मेंटेन द मैग्नेटिक इंडक्शन इन द फेरोमैग्नेटिक सब्सटेंस टू जीरो इज कॉल्ड एज कर्सिविटी। ओके, एंड रिटेंटिविटी, रिटेंटिविटी मतलब द वैल्यू ऑफ मैग्नेटिक इंडक्शन व्हेन द मैग्नेटाइजिंग फील्ड बिकम्स जीरो। सो इन अदर वे द वैल्यू ऑफ मैग्नेटिक इंडक्शन रिमेनिंग इन द फेरोमैग्नेटिक मटेरियल व्हेन द मैग्नेटाइजिंग फील्ड बिकम्स जीरो। तो ये दो डेफिनेशन आप लिख के ले सकते हैं, तो मैं आपको डिक्टेट करता हूँ, आप लिख के लीजिए। तो फर्स्ट इज रिमेनेंस, रिटेंटिविटी और रिमेनेंस, रिटेंटिविटी और रिमेनेंस। इसका क्या बनता है, रिटेंटिविटी का मतलब है, लिख लो, द वैल्यू ऑफ मैग्नेटिक इंडक्शन, द वैल्यू ऑफ मैग्नेटिक इंडक्शन रिमेनिंग इन द गिवन फेरोमैग्नेटिक मटेरियल, द वैल्यू ऑफ मैग्नेटिक इंडक्शन रिमेनिंग इन द गिवन फेरोमैग्नेटिक मटेरियल व्हेन मैग्नेटाइजिंग फील्ड बिकम्स जीरो इज कॉल्ड रिटेंटिविटी। हो गया। अभी कर्सिविटी, कर्सिविटी कैसे आएगा, द वैल्यू ऑफ रिवर्स मैग्नेटाइजिंग फील्ड और निगेटिव मैग्नेटाइजिंग फील्ड उसको भी बोल सकते हैं, द वैल्यू ऑफ रिवर्स मैग्नेटाइजिंग फील्ड रिक्वायर टू मेक द मैग्नेटिक इंडक्शन ऑफ द गिवन सैंपल टू बी जीरो इज कॉल्ड एज कर्सिविटी। तो ये कहां पे यूज होता है, तो आपके दो होते हैं, एक होता है आपका इलेक्ट्रोमैग्नेट एंड दूसरा होता है आपका परमानेंट मैग्नेट। ओके, एक होता है आपका, तो ये कहां पे यूज होता है, एक तो होता है आपका इलेक्ट्रोमैग्नेट, और एक होता है परमानेंट मैग्नेट। तो इसमें डिफरेंस क्या है, तो इलेक्ट्रोमैग्नेट में हम जब चाहे तो उसको मैग्नेटाइज कर सकते हैं और हम जब चाहे तो उसको डीमैग्नेटाइज कर सकते हैं। तो उसके लिए ये ग्राफ जो है ये थोड़ा सा ऐसे दिखता है, मैं आपको ग्राफ निकाल के दिखाता हूं कैसे दिखता है। ये बन गया मेरा बी, ये बन गया मेरा एच। तो ये ग्राफ कैसे बनता है, ये ऐसे बनता है, मतलब यहां पे इंपॉर्टेंट पार्ट, इट हैज लो कर्सिविटी एंड लो रिटेंटिविटी, किसके लिए, इलेक्ट्रोमैग्नेट्स के। और अदर है आपका परमानेंट मैग्नेट। तो परमानेंट मैग्नेट के लिए इसके उल्टा होता है, परमानेंट मैग्नेट को
हाई कर्सिविटी एंड हाई रिटेंटिविटी होता है। तो वो कैसे दिखा जाए, इसको बोलेंगे बी, इसको बोलेंगे एच, हाई कर्सिविटी और हाई रिटेंटिविटी। मतलब ये ऐसा भी चौड़ा होना चाहिए, ये ऐसा होना चाहिए। तो यहाँ पे भी ये थोड़ा सा मैं दिखाते समय ऐसे दिखाना चाहिए, थोड़ा मेरा गलत आ गया। और ये भी स्ट्रेट दिखाना चाहिए, मतलब ये ऐसा आ जाना चाहिए। बन गया आपका? ओके। और इसका तो ये कर्सिविटी और रिटेंटिविटी, ये दोनों भी हाई है, और इसका दोनों भी कर्सिविटी और रिटेंटिविटी छोटा छोटा वाला है। तो यहाँ को इसको क्या बोलेंगे, हाई कर्सिविटी और हाई रिटेंटिविटी। सो दैट्स ऑल। सो बेटा इन दिस वे वी हैव कंप्लीटेड आवर मैग्नेटिज्म एंड मैटर टॉपिक। सो बिफोर दैट आई विल सजेस्ट यू टू नोट दिस डाउन। So in this way we have completed our magnetism and matter topic. ज़्यादा से ज़्यादा जो कुछ चीज़ें थी, I have tried my level best to explain you all. ये दो दिन में, कल और आज, मेरा थोड़ा लेक्चर बड़ा बन गया है क्योंकि हम बीच में लैग कर रहे थे, लैगिंग है, और हमें प्रॉब्लम सॉल्विंग भी करना था। तो इस टॉपिक का पहला पार्ट जो होता है, जो थियोरेटिकल सब पार्ट मैंने कम्प्लीट किया, तो इसके बाद में मैंने आपको ऐसे वाला प्रॉब्लम दिया है। ये है, ये मैंने हाथ से लिखा है, थोड़ा प्रॉब्लम मैंने डायरेक्टली बुक से स्नैप निकाल के पीडीएफ करके आपको दिया है। सो इट्स योर ड्यूटी टू गो थ्रू द प्रॉब्लम्स एंड ट्राई टू सॉल्व देम, एंड एट द टाइम ऑफ डाउट सेशंस आई एम एक्सपेक्टिंग फ्रॉम यू दैट यू विल आस्क द डाउट्स फ्रॉम द सेम, सो दैट इज नॉट अ प्रॉब्लम। अगर आपको दूसरा भी डाउट है तो वो भी कुछ प्रॉब्लम नहीं है, लेकिन मेरे दिए हुए प्रॉब्लम में से अगर आपको कुछ डाउट है, सो दैट डाउट ऑल्सो यू कैन आस्क एट द टाइम ऑफ डाउट सॉल्विंग। So I'll conclude here and I declare that magnetism and matter topic is finished. We will have some problem solving session on that. अगर आपको कुछ doubt है तो बता दीजिए, मैं वो doubt clear करूँगा, no problem. You may ask me on my WhatsApp number. So next one day maybe I will come up with problem solving for magnetism and matter, and उसके बाद we will start with our new topic, that is electromagnetic induction. एकदम interesting पॉपुलर टॉपिक एंड एकदम क्या बोलते हैं आपकी आपकी लैंग्वेज में उसको, एकदम ब्यूटीफुल टॉपिक। ओके, सो आई होप यू हैव अंडरस्टूड द लेक्चर एंड यू हैव ऑल्सो एंजॉयड इट नाइसली। सो थैंक्स अ लॉट, थैंक यू फॉर वॉचिंग माई लेक्चर, बाय बाय।